أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فرسٹ ایئر فزکس آن لائن کلاسز کے سلسلے میں ہم چیپٹر نمبر 5 میں آج جس ٹاپک کو ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ریلیشن بٹوین اینگولر اینڈ لینئر ویلاسٹیز. ریلیشن بٹوین اینگولر اینڈ لینئر ویلاسٹیز نہیں ہے صرف یہ بنیادی طور پہ، بلکہ یہ ہے ریلیشن بٹوین لینئر اینڈ اینگولر ویریبلس. یعنی کہ جب ایک باڈی سرکل میں موو کرتی ہے تو وہ جو ڈسٹینس کور کرتی ہے اس کا اینگولر ڈسپلیسمنٹ کے ساتھ، وہ جو لینئر ویلاسٹی رکھتی ہے یا لینئر سپیڈ اس کا اینگولر سپیڈ کے ساتھ، اور جو لینئر ایکسلریشن اس کی ہوتی ہے یعنی ٹینجنشیل ایکسلریشن اس کے ساتھ اور اینگولر ایکسلریشن کے ساتھ، ان کا آپس میں کیا ریلیشن ڈیولپ ہوتا ہے. اور اس کو بنیادی طور پہ بہت آسانی سے دیکھا جا سکتا ہے اور ڈرائیو کیا جا سکتا ہے جس ریلیشن کی مدد سے، وہ ہے ایس از ایکول ٹو آر تھیٹا. تو آپ ذرا ایک فگر کو اپنی بک کی دیکھیں. فرض کریں ایک باڈی سرکولر موشن کر رہی ہے اور وہ باڈی کسی ایک پوائنٹ سے دوسرے پوائنٹ تک گئی ہے کسی ٹائم ڈیلٹا ٹی میں، اور اس ٹائم کے دوران اس نے سرکل کی باؤنڈری پہ جو ڈسٹینس کور کیا ہے وہ ہے ڈیلٹا ایس، اور سرکل کے سینٹر پہ جو اینگل کور کیا ہے وہ ہے ڈیلٹا تھیٹا، اور سرکل کا ریڈیس ہے آر. یہ سارا کچھ ہوا ڈیلٹا ٹی ٹائم میں. اور فرض کریں ہم ایک ایکویشن جو ایس از ایکول ٹو آر تھیٹا ہے اس سے اس ایکویشن کو اگر لکھنا چاہیں تو ڈیلٹا ایس از ایکول ٹو آر ڈیلٹا تھیٹا لکھ سکتے ہیں. ڈیلٹا ٹی سے اگر اس ایکویشن کو ڈیوائڈ کر دیں تو ہمارے پاس یہ ایکویشن بنتی ہے ڈیلٹا ایس اوور ڈیلٹا ٹی از ایکول ٹو آر ڈیلٹا تھیٹا بائی ڈیلٹا ٹی. اور بس اس ریلیشن کو ذرا غور سے دیکھیں تو ایسے لگتا ہے جیسے اس کی جو لیفٹ سائڈ ہے ڈیلٹا ایس بائی ڈیلٹا ٹی، یہ ہے ڈسٹینس ڈیوائڈیڈ بائی ٹائم. تو یہ تو بنیادی طور پہ ہوگی اسپیڈ، یا یوں کہہ لیں کہ سرکل میں موو کرتی ہوئی باڈی کی لینئر ویلاسٹی کا میگنیچیوڈ وی. اگر آپ اسے ویلاسٹی کہنا چاہتے ہیں تو پھر ہم ایک اور کام کر لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی کہ فرض کریں کہ ڈیلٹا ایس اتنا چھوٹا ہے کہ اسٹریٹ لائن جیسا ہے، اور ایسا تبھی ممکن ہے جب ڈیلٹا ٹی بہت اسمال ہو، تو دین یو کین کال اٹ ویلاسٹی. سو ڈیلٹا ایس بائی ڈیلٹا ٹی از دی میگنیچیوڈ آف ویلاسٹی وی، ڈیلٹا تھیٹا بائی ڈیلٹا ٹی از ٹائم ریٹ آف چینج آف اینگولر ڈسپلیسمنٹ. اور یہ تو ہم ابھی پڑھ کے آئے اسی چیپٹر میں کل کے لیکچر میں، دس از اینگولر ویلاسٹی میگنیچیوڈ. سو آپ دیکھیں اس ایکویشن سے ایسے لگتا ہے جیسے وی از ایکول ٹو آر اومیگا. سو یہ ہمارے پاس ایک ریلیشن ڈیولپ ہوئی ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ کیا تعلق ہے سرکل میں موو کرتی باڈی کا اپنی اینگولر اسپیڈ کے ساتھ اور اپنی لینئر اسپیڈ کے ساتھ. سو لینئر ویلاسٹی کا میگنیچیوڈ برابر ہے آر ان ٹو دی اینگولر ویلاسٹی کا میگنیچیوڈ. آر از دی ریڈیس آف دیٹ سرکل جس میں یہ باڈی موو کر رہی ہے. اگر ہم اسی پیٹرن کو فالو کریں تو بہت آسانی سے، ہماری بک نے اگرچہ یہ کام نہیں کیا، ہم بہت آسانی سے یہ بات ثابت کر سکتے ہیں کہ جس طریقے سے وی از ایکول ٹو آر اومیگا ہے، اسی طریقے سے اے از ایکول ٹو آر الفا بن سکتا ہے. اس میں آر سے مراد سرکل کا ریڈیس ہے، الفا سے مراد جو باڈی سرکل میں موو کر رہی ہے اس کی اینگولر ایکسلریشن ہے، اور اے سے مراد اس باڈی کی لینئر ایکسلریشن ہے. سو اے از ایکول ٹو آر الفا از دی ریلیشن بٹوین لینئر ایکسلریشن اینڈ اینگولر ایکسلریشن. اے از ٹینجنشیل ایکسلریشن الانگ دی ٹینجنٹ ٹو دی سرکل. تو یہ ڈسکشن ہماری جو اب تک اس چیپٹر میں ہوئی، ایک تو ہم نے دیکھا کہ واٹ آر دی اینگولر ویریبلز، اینگولر ڈسپلیسمنٹ، اینگولر ویلاسٹی، اینگولر ایکسلریشن. دوسرا ہم نے پھر دیکھا کہ لینئر ویلاسٹی، لینئر ایکسلریشن اور لینئر ڈسٹینس کے ساتھ ان کوانٹیٹیز کا کیا تعلق ہے. اس کے بعد آپ نے لینئر موشن کی فیمس تین ایکویشنز پڑھی ہیں. اگر ہم ان تین ایکویشنز کی انالوجی کی مدد سے سرکولر موشن کی یعنی اینگولر موشن کی ایکویشنز کو دیکھیں اور دیکھیں کہ کون سی ان کے کوانٹیٹیز ہیں جنہیں ہم اینالاگ بولتے ہیں، روٹیشنل اینالاگ، تو اس حساب سے آپ دیکھیں. جیسے لینئر موشن میں ایک ایکویشن ہے وی ایف از ایکول ٹو وی آئی پلس اے ٹی،
इसका मुतबादल एंगुलर मोशन में जो इक्वेशन हो सकती है वो है ओमेगा एफ इज़ इक्वल टू ओमेगा आई प्लस अल्फा टी। जैसे 2as इज इक्वल टू वी एफ स्केयर माइनस वी आई स्केयर, ऐसे ही 2 अल्फा थीटा इज इक्वल टू ओमेगा एफ स्केयर माइनस ओमेगा आई स्केयर। जैसे s इज इक्वल टू वी आई टी प्लस हाफ ए टी स्केयर है, ऐसे ही थीटा इज इक्वल टू ओमेगा आई टी प्लस हाफ अल्फा टी स्केयर। सो ये सारी की सारी वो इक्वेशंस हैं जो उस एनालॉजी से बनाई गई हैं जो लीनियर मोशन की इक्वेशंस में हमें नज़र आती है रिलेशंस। उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से इस चैप्टर का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जो कि है सेंट्रिपिटल फोर्स। टॉपिक थोड़ा लेंथी है और टॉपिक थोड़ा सा बुनियादी तौर पे ज्योमेट्री को इन्वॉल्व करता है अपने अंदर, ट्रिग्नोमेट्री को, तो इस वजह से थोड़ा सा बोरिंग है और थोड़ी तवज्जो मांगता है। व्हाट इज सेंट्रिपिटल फोर्स? जब कोई बॉडी सर्कल में मूव करती है तो उसे अपनी वेलोसिटी को हर हर पॉइंट पे डायरेक्शन में चेंज करना पड़ता है, और अगर वो वेलोसिटी को डायरेक्शन में हर हर पॉइंट पे चेंज करेगी तो उसको लाजमन एक ऐसी फोर्स रिक्वायर्ड है जो हर लम्हे उसकी वेलोसिटी के परपेंडिकुलर रहे। ऐसी फोर्स कहलाती होती है सेंट्रिपिटल फोर्स, और ये फोर्स मुसलसल अपनी डायरेक्शन इस तरीके से चेंज करती है कि हर हर पॉइंट पे बॉडी की वेलोसिटी के परपेंडिकुलर रहती है। सो ओवरऑल ये फोर्स अल्टीमेटली बॉडी एक सर्कल में मूव करना शुरू कर देती है, और ये फोर्स जो है वो उस बॉडी की उस सर्कल के सेंटर की तरफ डायरेक्टेड होती है। तो ऐसी फोर्स को हम बोलते हैं सेंट्रिपिटल फोर्स। हम मैट्रिक लेवल पे इसकी एक सिंपल सी डेफिनेशन करके आते हैं। इट इज़ द फोर्स दैट कंपेल्स अ बॉडी टूवर्ड्स द टू मूव द बॉडी इन अ सर्कल। द फोर्स दैट कंपेल्स अ बॉडी टू मूव इन अ सर्कल। यहाँ पे जो डेफिनेशन इसकी लिखी गई है शायद मफहूम में वो ज़्यादा कंप्लीट है, लेकिन टेक्निकली थोड़ी सी मुश्किल लगती है। दी फोर्स नीडेड टू बेंड द नॉर्मली स्ट्रेट पाथ ऑफ द पार्टिकल इनटू अ सर्कुलर पाथ। एक ऐसी फोर्स जो चाहिए है स्ट्रेट पाथ को सर्कुलर पाथ में बेंड करने के लिए इज कॉल्ड द सेंट्रीपिटल फोर्स। इस टॉपिक में जो हमारी अप्रोच होगी वो ये होगी कि हम पहले सर्कल में मूव करती हुई बॉडी की एक्सेलरेशन फाइंड करेंगे, दैट वुड बी सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन, और फिर उस सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन को सेकंड लॉ ऑफ मोशन की मदद से यूज़ करके तो सेंट्रिपिटल फोर्स मालूम कर लेंगे। सो हम ऐसा करने के लिए इसकी जो एक फिगर है उसको फॉलो करके प्रोसीड करते जी। आप देखें हमारे पास ये एक फिगर है। फ़र्ज़ करें बॉडी एक सर्कल में मूव कर रही है, बॉडी का मास एम और जिस सर्कल में मूव कर रही है उसका रेडियस है आर, और बॉडी किसी टाइम पे पॉइंट ए पे है, वहाँ पे उसकी वेलोसिटी है वी वन, और किसी टाइम डेल्टा टी के बाद बॉडी पहुँच गई पॉइंट बी पे और वहाँ उसकी वेलोसिटी हो गई वी टू। सर्कल में मूव करती हुई बॉडी की वेलोसिटी हमेशा किसी भी पॉइंट पे अलॉन्ग दी टेंजेंट टू दी सर्कल होती होती है। सो वी वन अपने पॉइंट पे और वी टू अपने पॉइंट पे अलॉन्ग दी टेंजेंट टू दी सर्कल है। लेकिन जिस बॉडी की हम बात कर रहे हैं ये एक यूनिफॉर्म स्पीड से सर्कल में मूव कर रही है। सो बॉडी जब ए पे है तो उसकी स्पीड वही है जो बी पे भी है। सो वी वन और वी टू में जो फ़र्क है वो उनकी डायरेक्शंस का है, उनके मैग्नीट्यूड्स का नहीं है। बोथ हैव द सेम मैग्नीट्यूड। वेलोसिटी चूंकि चेंज हो गई इसलिए ए से बी तक जब ये बॉडी गई होगी तो इसमें एक्सेलरेशन तो ज़रूर पैदा हुई होगी, और एक्सेलरेशन इसमें कितनी पैदा हुई होगी तो वो हम इससे पिछले पेज पे बिल्कुल आखिर में हमने इक्वेशन देखी है, दैट इज़ इक्वेशन ए इज़ इक्वल टू डेल्टा वी बाय डेल्टा टी। तो ए इज़ इक्वल टू डेल्टा वी बाय डेल्टा टी इज़ द टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ द एंगुलर इज़ द टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी ऑफ द बॉडी एंड इज़ इक्वल टू द एक्सेलरेशन, जो कि हमारे लिए सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है। अब इसमें हमने एक छोटे सा स्टेप करना है जिससे एक्सेलरेशन की इस इक्वेशन को हम रीशेप करेंगे। फ़र्ज़ करें बॉडी ए से बी गई है तो उसने जो डिस्टेंस कवर किया है
वो है एस। और मैंने जैसे थोड़ी देर पहले बोला है, इस बॉडी की मूव करने की जो स्पीड है वो है वी, तो एस इज इक्वल टू वी डेल्टा टी के हिसाब से डेल्टा टी बराबर हो गया एस बाई वी के। डेल्टा टी वो टाइम है जिस दौरान बॉडी पॉइंट ए से बी तक गई। अगर हम पिछली इक्वेशन में डेल्टा टी की ये वैल्यू पुट करें तो हमारे पास बन जाएगा ए इज इक्वल टू डेल्टा वी ओवर वी ओवर एस बाय वी। तो रीअरेंज करके हमारे पास इक्वेशन बन गई ए इज इक्वल टू वी इंटू डेल्टा वी ओवर एस। जो तीन क्वांटिटीज़ यहाँ पे आपको नज़र आ रही हैं, इनमें वी से मुराद है सर्कल में मूव करती हुई बॉडी की स्पीड, एस से मुराद है बॉडी ने दो पॉइंट्स के दरमियान जो डिस्टेंस कवर किया है यानी आर्क, और डेल्टा वी से मुराद है दी मैग्नीट्यूड ऑफ चेंज इन वेलासिटी। वेलासिटी ए से बी तक बॉडी गई तो उसकी वेलासिटी में जो चेंज आई उसके मैग्नीट्यूड को हम डेल्टा वी कह रहे हैं। अब अगर आपको आप कहते हैं कि ए पे बॉडी की वेलासिटी है वी वन और बी पे बॉडी की वेलासिटी है वी टू और उनकी चेंज इन वेलासिटी है डेल्टा वी, तो ये फाइंड करने के लिए हमें एक यकीनी सी बात है वेक्टर अप्रोच चाहिए और हमें चाहिए हेड टू टेल रूल। तो हमने उसको यूज़ करके एक नई ट्रायंगल बनाई है। आप देखें वी वन को शो कर दिया हमने एक लाइन पी क्यू से, एक वेक्टर पी क्यू से। वी टू को शो कर दिया हमने एक वेक्टर पी आर से, और डेल्टा वी जो इनकी चेंज है उसे शो कर दिया एक वेक्टर क्यू आर से। और आप देख सकते हैं कि चूंकि वी टू माइनस वी वन इज इक्वल टू डेल्टा वी, या यूं कह लें कि वी वन प्लस डेल्टा वी इज इक्वल टू वी टू, तो ऐसे लगता है जैसे ये ट्रायंगल मुकम्मल तौर पर एक हेड टू टेल रूल के मुताबिक बनाई गई इक्वेशन है। अगर हम इस ट्रायंगल की, ये जो ट्रायंगल है जो हमने हेड टू टेल रूल की मदद से बनाई है, इस ट्रायंगल को अगर हम इस ऊपर वाली ट्रायंगल यानी ओ ए बी से कंपैरिजन करें तो हमें कुछ बातें इनमें सिमिलर लगती हैं। एक तो बात ये कि वी वन और वी टू दोनों चूंकि रेडियाई के परपेंडिकुलर हैं, इसलिए वी वन और वी टू के दरमियान यहाँ पे जो एंगल बनेगा यानी एंगल पी, उसे बिल्कुल वही एंगल होना चाहिए जो यहाँ पे एंगल ओ है। सो दीज ट्राइंगल्स हैव दिस एंगल सिमिलर कॉन्करेंट सेम एंगल। दूसरी बात, ये ट्रायंगल एक आइसोसेलस ट्रायंगल है, इसकी एक साइड वी वन का मैग्नीट्यूड है और दूसरी साइड वी टू का मैग्नीट्यूड है और ये दोनों वी के बराबर हैं। ये जो ट्रायंगल है ओ ए बी, ये भी एक आइसोसेलस ट्रायंगल है क्योंकि इसकी एक साइड आर है और दूसरी भी आर है। नाउ द सिचुएशन इज, ये एक आइसोसेलस ट्रायंगल है, ये एक आइसोसेलस ट्रायंगल है, और इसकी जो इक्वल साइड्स हैं और इसकी जो इक्वल साइड्स हैं इनके दरमियान जो एंगल है वो सेम है। ऐसी दो आइसोसेलस ट्रायंगल्स जिनमें इक्वल साइड्स के दरमियान वाला एंगल बराबर हो, ऐसी ट्रायंगल्स को हम बोलते होते हैं सिमिलर ट्रायंगल्स। सो ट्रिग्नोमेट्रिक रूल्स के मुताबिक ट्रायंगल पी क्यू आर और ट्रायंगल ओ ए बी सिमिलर ट्रायंगल्स हैं, लिहाजा इनकी कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स की जो रेशोज़ हैं वो आपस में बराबर होंगी। और उस उसूल के मुताबिक हमने फिर एक इक्वेशन लिखी यहाँ पे। आप देखें इस ट्रायंगल की साइड क्यू आर यानी डेल्टा वी को आप देखें, हमने एक साइड से डिवाइड किया पी क्यू से वी, और इस साइड पे कॉरेस्पॉन्डिंग साइड ए बी डिवाइडेड बाय ओ ए यानी आर। अगर ए और बी एक दूसरे के बहुत करीब हों तो हम इस ए बी की जगह पे एस लिख सकते हैं, क्योंकि अगर ए और बी एक दूसरे के बहुत करीब हों तो ए और बी के दरमियान की आर्क एस तकरीबन स्ट्रेट लाइन होगी। सो हमारे पास एक इक्वेशन बनेगी डेल्टा वी बाय वी इज इक्वल टू एस बाय आर। यहाँ से रीअरेंज करके डेल्टा वी बन जाएगा डेल्टा वी इज इक्वल टू एस बाय आर इंटू वी। इस डेल्टा वी की वैल्यू को इक्वेशन नंबर 5.12 में यहाँ पुट करेंगे तो हमारे पास रीअरेंज करके इक्वेशन बनेगी ए इज इक्वल टू वी स्केयर बाय आर।
ये एक्सेलरेशन कहलाती है सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन। और अगर हम इससे इस एक्सेलरेशन की मदद से सेंट्रिपिटल फोर्स बनाना चाहते हैं तो एक आसान सी बात है, हम एफ इज इक्वल टू एम ए के मुताबिक ए की वैल्यू पुट की, वी स्केयर बाय आर, सो एफ सी इज इक्वल टू एम वी स्केयर ओवर आर। वी बराबर होता है आर ओमेगा के, तो हम यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि एफ सी इज इक्वल टू एम आर स्केयर ओमेगा स्केयर डिवाइडेड बाय आर, एक आर आर से कैंसिल हो गया, तो सेंट्रिपिटल फोर्स इज इक्वल टू एम आर ओमेगा स्केयर। यहाँ पे आके सेंट्रिपिटल फोर्स का ये टॉपिक ख़त्म हो गया। आज के लेक्चर में आपका काम ज़रा ज़्यादा हो गया, सेंट्रिपिटल फोर्स का टॉपिक मुकम्मल हो गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।